محمد صلى الله عليه وسلم الكريم أما بعد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته سلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آل محمد الذي قرنت البركة بذاته ومحياه وتعطرت الأوارض بدي بذكره وريا محترم بزرگ اور دوستو سالی کے درام اللہ تعالیٰ کا بے انتہا فضل ہے کہ اس نے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا کرنا اور ہمیں پیدا ہونے کا فخر عطا کرنا. الحمدللہ یہ فخر اس کے انبیاء نکلا. مزید برائے کرم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے اولیاء کے دامن سے اور ان کی محبت ہم کو عطا کرنا اور آج ہمیں تذکر حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے یہاں جمع کرنا. مولانا نے بڑے تفصیل سے اہل بیت کی عظمت اور شہادت کی عظمت کو تفصیل سے ہمارے سامنے رکھا. مزید کچھ اور کہنا تو موضوع نہیں ہے, لیکن زینت محفل کے اعتبار سے چند باتیں میں رکھتے ہوئے اللہ سے اپنے اللہ کوشش کرتا ہوں کہ شہادت حسین میں اپنا بھی نام ملا رہے ہیں, ان کے جنا ذکر کرنے والوں میں ہمارا بھی نام ہو جائے. سنی چنانچہ اہل بیت سے محبت رکھنا, ان کو اپنے علماء اکرام سے تمام چیزیں معلوم ہوتی ہیں, تو اس کا احساس رہنا اور اہل بیت کی عظمت اپنے اندر جمانا وہی ایمان کی علامت ہے. تکمیل ایمان کے ہیں اہل بیت کی محبت ہے. اہل بیت کے تعلق سے یہ اہل بیت کے ولایت کا درجہ ہے. اہل بیت اولیاء اللہ ہے. اللہ تعالیٰ خاتم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین ہے. ماں کانا محمد نبا اہل مرجانی ولا کے رسول اللہ و خاتم النبی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاتم نبی ہیں, آپ کے بعد پھر قیامت تک کوئی نبی آنے والے نہیں. پھر کار ہے نبوت کیسا انجام دیا جائے, کار ہے نبوت کیسے چلے گی, جبکہ پچھلی امتوں میں نبی کے ہونے پر ہی قومیں گمراہ ہو جاتی تھی, ان کی امت گمراہ ہو جاتی تھی, اور ایک ہی زمانے میں دو دو تین تین انبیاء ہوتے تھے لیکن بھی بے نبی گمراہ ہو جاتی تھی قوم. اب یہاں پر ایک ہی نبی ہے اور ہزاروں سال تک بھی جو ہے نا نبی آنے والے نہیں, پھر امت محمد کا کیا حال ہوگا. ایک کار ہے نبوت کا کام تو جاری ہے, تو وہ کار ہے نبوت ولایت کے ذریعے سے جاری ہے قیامت تک, وہ کام کار ہے نبوت. تو نبوت کا کام ختم, نبوت ختم ہو گئے لیکن ولایت کا دروازہ کھل گیا, نبوت کا دروازہ بند ہو گیا, اب ولایت کا دروازہ کھل گیا اور قیامت تک جو دین کی تطہیر ہوگی وہ دروازے بولیا سے جائے گی. تو ولایت کا دروازہ کہاں سے کھلا اور خلافت اپنی جگہ, خلافت راشدہ اپنی جگہ اور ولایت اپنی جگہ. چونکہ خلافت کے لیے مومنین جو ہے نا چننا پڑتا ہے, جمہوریت خلیفہ مومن اپن چننا پڑتا ہے, مومن اپنا کسی کا خلیفہ بنانا, اپنے کسی کو میں سے کسی کو اپنا خلیفہ بنانا امیر بنانا, یہ مومنین کا کام چننا. لیکن ولایت, ولایت مومن چن نہیں سکتا, ولایت کسی کو مومنین کسی کو خلیفہ بنا سکتے اپنا امیر بنا سکتے لیکن کسی کو ولی نہیں بنا سکتے. ولایت دینے کا کام صرف اللہ کے ہاتھ میں, اللہ کے رسول کے ہاتھ میں, تو یہ کام صرف اللہ اللہ اور اس کے رسول ہی کرنا. چنانچہ ولایت کے کام اللہ اور رسول کی جانب سے ہو. چنانچہ حجت الوداع کے موقع پر جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم واپس ہو رہے تھے مدینہ طیبہ, تو مقام خم کے مقام پر, غدیر خم کے مقام پر ظہر کے وقت سرکار دیوان نے پڑھو ڈالا, ظہر کی نماز پڑھے اور حکم ہوا کے ممبر لگائے, صحابہ اکرام نے ممبر لگایا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ افروز ہوئے ممبر شریف پر اور ارشاد فرمایا تمام صحابہ سے مخاطب ہو کر, الستم تعلمون انی اولا بالمؤمنین من انفسہم, جیسے کہ قرآن مجید بھی ہے اللہ تعالیٰ نے البا فرمایا کہ النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم, کہ مومن النبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مومن کے پاس ان کی جان سے بھی زیادہ قریب ہے اور محبت سے, جان سے بھی زیادہ ان کو محبت ہے.
तो इस तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तीन बार इरशाद फरमाया, अलस्तुम तालमूना इन्नी औला बिल मोमिना मिन अनफुसिहिम। तीन बार इरशाद फरमाया, तमाम सहाबा ने एक जबान होकर फरमाया, बेशक आप तमाम मोमिनीन से के करीब हैं और महबूब तर हैं। तो जब अल्लाह नबी के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रज़ियल्लाहु तआला का हाथ पकड़ कर उठाया और फरमाया कि मेरा मौला अल्लाह है, मेरा मौला अल्लाह है और मैं तमाम मोमिनीन का मौला हूँ, मैं तमाम मोमिनीन का मौला हूँ। मन कुंतु मौला हूँ फ अली उन मौला हूँ, मैं जिसका मौला हूँ अली भी उसके मौला है। तो जो अल्लाह का हमारे नबी के दोस्त अल्लाह और तमाम मोमिनीन के दोस्त अल्लाह के रसूल, और जो जिसके दोस्त अल्लाह के रसूल अली भी उसके दोस्त हैं। तो मालूम है विलायत अल्लाह की है, मोमिन के भी वली वली है और अल्लाह के भी वली है, अल्लाह का अल्लाह भी इसका आपका वली है। और फिर फरमाया, दुआ फरमाई कि मन आले वाल हो, यानी जो अली से मोहब्बत करे अल्लाह तो उससे मोहब्बत कर, जो अली से दुश्मन गिर रहे अल्लाह तो उसका दुश्मन हो जाए, और जो अली की मदद करे रज़ी अल्लाह तआला अल्लाह तो उसकी मदद कर, जो अल्लाह से आपको छोड़ दे अल्लाह उसको जो है जहन्नम नसीब उसका दुश्मन हो जाए। चुनाचे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाया और फरमाया कि मैं अल्लाह ताला की तरफ से मुझे दावत आई है और मैंने उसको कबूल किया, अल्लाह की जानिब से मुझे दावत आई है मैंने कबूल किया। याद रखो मैं तुम्हें दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, तुम्हें दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, एक कुरान है और एक अहले बैत है। ये दोनों एक दूसरे से अजीम तर है, दोनों एक दूसरे से अजीम तर है। तुम इन दोनों में से और ये दूसरे, ये दोनों भी चीज़ें जुदा नहीं होंगे एक दूसरे के, यहाँ तक कि तुम मुझसे हौज़े कौसर पर आकर भी लोगे तुमसे जुदा नहीं होंगे, कभी जुदा नहीं। तुम में से जो कोई इन दोनों को मजबूती से थामे रखेगा वो कभी गुमराह नहीं होगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को ज़माना देखे चले गए जाने से पहले कि गुमराही से बचने का तरीका क्या है, रास्ता बता दिए कि इन दोनों को मजबूती से थामे रखे, जो इन दोनों को मजबूती से थामे रखेगा वो कभी गुमराह नहीं होगा। अब आज अभी ज़माना देखो गुमराह कौन है, थोड़े लोग हैं जो कुरान को मजबूती से पकड़ लिए अहले बैत को छोड़ दिए, तकरीबन ते फिरके गुमराह है। और एक फिरका है अहले बैत को पकड़ लिया कुरान को छोड़ दिया, ये भी गुमराह है। सरकार द्वारा तुझे बता के चले गए कि हिदायत का रास्ता कौन सा है। अब हमको उस पर अल्लाह का फजल है, हम अहले बैत का भी दामन रखते हैं, अहले दहमत के दामन से वाबस्ता, उनके गुलामी का सिर्फ आज 1400 साल के बाद भी हमारे पास है और हम गुलामी का दम भरते हैं और कुरान भी हमारे हाथ में है अल्हम्दुलिल्लाह। ये अल्लाह का फजल है, अल्लाह ताला आज 1400 साल भी अपनी उम्मत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में अपनी उम्मत को हिदायत पर खाया जाएगा इंशाल्लाह, क़यामत तक कायम रखेंगे कि कोई हम गुमराह नहीं, उम्मत मोहम्मद है गुमराह नहीं, क़यामत तक क़यामत आ जाएंगी कि बराबर सलामती के साथ अपने दीन पर कायम रहेंगी। ये हिदायत सरकार चुना दे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इन दोनों को मजबूती से तामा वो कभी गुमराह नहीं होगा। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत अली से वही दुश्मनी रखेगा जो मुनाफिक होगा। दुश्मनी कौन करेगा, मुनाफिक होगा। चुनाचे सहाबा इकराम मुनाफिक की अलामत को तलाश करते, मुनाफिक को पहचान देते इस हालत में, जो अली रज़ी अल्लाह अन्हु के ख़िलाफ़ बात करा, जो अली रज़ी अल्लाह अन्हु के ख़िलाफ़ बात समझ जाते कि ये मुनाफिक है। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली से मोहब्बत वही करेगा जो मोमिन है, अली रज़ी अल्लाह अन्हु से मोहब्बत वही करेगा जो मोमिन है। देखा आपने, तो अल्लाह का फजल है, हम तो मोहब्बत करने वाले सियाने अली हैं, सियाने अली हमें सियाने चाहने वाले सियाने अली हमें, ये सियाने अली वो राबजी है, मातम करने वाले को राबजी बोलते हैं, हम सियाने अली हैं, अली रज़ियल्लाहु अन्हु को चाहने वाले हमें, अल्लाह का फजल। तो मोमिन की अलामत है, वो लोग अपने आप को मोमिन बोले थे, अपन मोमिन बोल लेना, अपन मोमिन है, हम सियाने अली है, सियाने अली रज़ियल्लाहु अन्हु मोहब्बत करने वाले हमें। तो एक मरतबा जो है ना हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु जो है ना सरकार के दरबारी थे, तो सरकार जो है फरमाए कि अल्लाह जन्नत का खाना हमको भिजा दे, जन्नत का खाना हमको भिजा दे। तो थोड़ी देर के बाद एक परिंदे का तला हुआ भुना हुआ गोश्त परिंदे का सरकार की खिदमत में हाजिर हुआ। जैसे खिदमत में गोश्त आया परिंदे का, सरकार ने दुआ कर के फरमाया कि अल्लाह इसको तो उसको हमारे पास भेजा दे, इस पर ऐसे शख्स को हमारे पास भेजा दे जो अल्लाह से मोहब्बत करता है और उसके रसूल से मोहब्बत करता है।
और अल्लाह रसूल भी से अल्लाह रसूल भी उससे मोहब्बत करते हैं। हजरत अनिस रज़ी अल्लाह तआला दुआ सुन के फ़ौरन बाहर गए, चौकी दरबारी का उस वक्त आपको जिम्मे था, आप थे देखे कोई आए देखे थे हजरत अली रतन अंदर आने के इंतज़ार में, अनस रज़ी अल्लाह रोक दिए नहीं अभी नहीं नहीं आ सकते अंदर बोल के रोक दिए, हजरत अली चले गए। फिर आप अंदर आए अनस रज़ी अल्लाह तो असर का फिर वही दुआ करें, फिर अनस रज़ी अल्लाह बाहर चले गए, फिर अनस रज़ी अल्लाह अली रतन वापस आए अनस ने फिर रोक दिया आपने, फिर उन्होंने चले गए। तीसरी मरतबा फिर जो है ना हजरत अली रतन आए, आप रोके अनस रज़ी अल्लाह तआला अली रज़ी अल्लाह अली रहता हूँ नहीं रुके सीधा आ गए अंदर आके जो है ना आए तो सरकार को फरमाए के अली रज़ी अल्लाह तो आज इतनी देर क्यों कर दिया आपने रसूल, मैं तो आना चाह रहा था मगर अनस रोक दिया मुझे। तो मालूम हुआ कि अली रज़ी अल्लाह का मरतबा क्या है, तो सरकार ने फरमाया मोहब्बत किसी को नुकसान तो नहीं पहुँचाती मगर दूसरे से बक्स रखे तो मोहब्बत होती। हजरत अली रज़ी अल्लाह कहाँ पूछा सरकार ने कि अनस तुमने क्यों रोका अली को, तो उन्होंने फरमाया सरकार ने आपकी दुआ सुना कि मैं समझता मेरा मैं ये चाहता था कि मेरे कबीले से कोई आदमी आए वो आपकी दुआ का मुस्तहिक हो जाए। तो सरकार ने वरना किसी से मोहब्बत रखना तो नुकसान तो नहीं होता मगर दूसरे से बक्स रखा तो फिर जहन्नम में जाता, आप किसी से बक्स तो नहीं रखें सिर्फ अपने कबीले के किसी आदमी को वो दुआ का मुस्तहिक बनाना चाहते थे। सरकार ने उसकी वो भी दलील कर दी कि गलती पे नहीं आना सर जाता हूँ मोहब्बत का तकाजा है। तो बहरहाल एक मतलब अली रतन से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रतन का हाथ पकड़ कर फरमाया कि जाओ तुम कह दो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु से कि वो अपना दरवाज़ा बंद कर ले। उस वक्त तक चंद सहाबा अजल्ला सहाबा के दरवाजे मस्जिद नबवी में खुलते थे, मस्जिद नबवी में खुलते थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु कह दो कि वो अपना दरवाज़ा बंद कर ले। सुनाते हजरत अली रतन ने तेरा पहुँचाए सरकार का हुक्म पहुँचाए, जैसे सुने अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु फरमा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, अरे ये कब पड़ी जाती है कि कोई कुछ नुकसान हो जाता है, कुछ अपनी कोई चीज़ गुम हो जाती है, कोई नुकसान हो जाता है, तो जब ये इन्ना लिल्लाह पढ़ते हैं अबू बकर सिद्दीक बस बसीते वाले थे समझ गए कि कुछ ना कुछ हमारा नुकसान है, आज कुछ चीज़ हमारे से छूट रही है सरकार का हुक्म है। लेकिन इन्ना लिल्लाह पढ़ा आपने और फरमाया कि हमने सरकार का हुक्म सुना और हमारा दरवाज़ा बंद कर लिया। उसके बाद फिर सरकार ने फरमाया अली रज़ी अल्लाह अन्हु से कि तुम उमर और हजरत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से भी कहो कि वो अपने दरवाज़े बंद कर लें। चुनाचे अली रज़ी अल्लाह अन्हु उन तक भी खबर पहुँचाई, हुक्म पहुँचाया, वो भी दरवाज़े बंद कर लिए। तब सरकार ने फरमाया कि मैंने तुम लोगों का दरवाज़ा मैंने बंद नहीं किया, तुम लोगों का दरवाज़ा मैंने बंद नहीं किया बल्कि अल्लाह ने बंद किया, और अली का दरवाज़ा मैं खुला नहीं रखा बल्कि अल्लाह ताला अली का दरवाज़ा खुला रखा। तो मालूम हुआ कि नबूवत का दरवाज़ा बंद हो गया, विलायत का दरवाज़ा खुल गया है, यहाँ से विलायत क़यामत तक जारी रहेगी इंशाअल्लाह ताला। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम ऐ अली तुम्हारा मेरा ताल्लुक ऐसा है जैसे मूसा अलैहि सलाम का ताल्लुक हारून अलैहि सलाम से था, तुम्हारा मेरा ताल्लुक ऐसा है जैसे मूसा अलैहि सलाम का ताल्लुक हारून अलैहि सलाम से था, मगर मेरे बाद कोई नबी आने वाला नहीं है, मगर मेरे बाद कोई नबी आने वाला नहीं है। ओ मूसा अलैहि सलाम से दुआ कीजिए कि अल्लाह मेरे दीन की मेरी मस्जिद की तथहीर हारून अलैहि सलाम से हो। ऐ अली मैंने दुआ की अल्लाह से कि मेरे लाए हुए दीन की तथहीर तुमसे और तुम्हारी औलाद से हो। अल्लाह तो अब दीन की तथहीर दीन की हिफाजत जो मौलाना ने फरमाया कि हुसैन अलैहि सलाम का मुकाम क्या है, दीन अस्त हुसैन दीन पनास हुसैन दस सरदाज नदाद दस दस्त यजीद, यानी दीन की हिफाजत दीन है तो हुसैन है, दीन की हिफाजत है तो हुसैन से रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। तो वो साबित हो गया कि दीन की तथहीर होंगी, दीन की हिफाजत हर ज़माने में जब भी दीन कमज़ोर होगा तो अहले बैत में से एक उठेंगे और दीन को फिर जिंदा करेंगे, जैसा गौसे आज़म दस्तगीर ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह आज ख्वाजगान है, ये जब भी अहले बैत से उठेंगे फिर दीन को मुहीद्दीन गौसे आज़म दस्तगीर शेख अब्दुल जिलानी मुहीद्दीन दीन को ज़िंदा करने वाले हैं, फिर दीन को ज़िंदा करेंगे। हाँ तो हर ये क़यामत हर ज़माने में अहले बैत से एक निकली है, और विलायत भी तकसीम होंगी तो अहले बैत के दर से तो होगी, जो विलायत दर को छोड़ा उसको विलायत नहीं। इसलिए तुम देखो जितने कातिल फिर गए जितने और अहले सुन्नत जमात के बाद जितने फिर गए वो किसी में विलायत नहीं वली नहीं है किसी में, अहले सुन्नत जमात बहुत वली है बहुत वलिया है
और दूसरे जमाने में वलीच नहीं है, अल्लाह का वली नहीं, विलायत कहाँ से मिलती है? ये दर को छोड़ो तो विलायत कहाँ मिलती है? वहाँ पर कोई वलीच नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे पास अहले सुन्नत वल जमात अनगिनत औलिया है और वो दीन का काम इंशाल्लाह क़यामत तक जारी रहेगा। बहरहाल बात तो तवील होगी, टाइम भी बहुत होगा, मुख्तसर चंद जो है ना गुफ्तगू रखते हुए और के अहले बैत का मुकाम क्या है, एक अहले बैत कौन है? अक्सर हमें अक्सर छो लोगों को शगा और शुभा ज़्यादातर बात गुफ्तगू पर नहीं आती कि अहले बैत कौन है, अहले बैत कौन है? लोग मोहब्बत करते हैं, किसे किसे मोहब्बत करिए, किसे मोहब्बत, तो अहले बैत कौन है? ये पंजतन पाक बोलते ना, ये अहले बैत है। ओ हो, ये इसकी हदीस है ना आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह अन्हा से, यह हदीस की रिवायत है। आप फरमाती हैं कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे मुबारक से बाहर तशरीफ़ लाए, आप एक चादर ओढ़े हुए थे जिस पर ऊँटों के कजावे की तस्वीरें थी या हांडियों की तस्वीरें थी। कुछ देर के बाद हज़रत हसन रज़ी अल्लाह अन्हा तशरीफ़ लाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी चादर में हसन रज़ी अल्लाह अन्हा को ले लिए। फिर थोड़ी देर बाद हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हा तशरीफ़ लाए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको भी अपने चादर में ले लिया। थोड़ी देर के बाद खातून जन्नत हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा तशरीफ़ लाए, आपको भी अपनी चादर में छुपा लिया। उसके बाद फिर अली रज़ी अल्लाहु अन्हा तशरीफ़ लाए, तो अली रज़ी अल्लाहु अन्हा को भी अपनी चादर में छुपा लिया और फरमाया कि अल्लाह ताला ऐ मेरे अहले बैत, अल्लाह ताला तुमको पाक करना चाहता है जैसा कि पाक करने का हक़ है, ऐ मेरे अहले बैत। तो मालूम हुआ कि ये अहले बैत हैं। पांच पंजतन सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अली रज़ी अल्लाहु अन्हु, फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हा और हसन हुसैन रज़ी अल्लाहु तआला अन्हुमा, ये अहले बैत हैं और आपकी औलाद भी अहले बैत। अब सिलसिला आपके अहले बैत का सिलसिला यहाँ से जारी होगा, यानी हज़रत ना हसन से ना हुसैन, हसन रज़ी अल्लाहु तआला से अहले बैत का सिलसिला जारी होगा, आपकी औलाद है और आपसे जो वाबस्ता है उनसे, तो इनसे मोहब्बत रखना हमारा जो है ना ईमान की कमाल है और गुमराही से हिफाजत है। तो बहरहाल ये अहले बैत हैं, ये क्योंकि अब नबी करीम, जैसे कि एक बात ये है कि अहले बैत के तालों से अल्लाह ताला ने फरमाया, जैसे अभी मौलाना ने फरमाया कि आयत कुरान की पढ़ के कि अल्लाह ताला अहले बैत ऐ नबी के घर वालों, तुम आलम ज़माने जाहिलियत के रसूम को छोड़ दो, ज़माने जाहिलियत के रसूम को तर्क करो, नमाज की पाबंदी करो और ज़कात दो, अल्लाह ताला तुमको पाक करना चाहता है जैसा कि पाक करने का हक़ है। तो अल्लाह ताला फरमा रहा कुरान मजीद कि अहले बैत को मैं पाक करूँ, अहले बैत को कौन पाक करे? अल्लाह पाक करे। और सहाबा को कौन पाक करे? सहाबा को कौन पाक करे? कमा अरसलना फीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना वयुज़क्किकुम वयुअल्लिमकुमुल किताबा वल हिकमा। अल्लाह नबी का काम क्या है? वो अपने उम्मती को पाक करें, अल्लाह ताला फरमाए। तो नबी का काम है अपनी उम्मत को पाक करें, अल्लाह का काम है अहले बैत को पाक। तो नबी पाक करे किसको? सहाबा इकराम को। औलिया पाक करे, अल्लाह पाक करे किसको? अहले बैत को। अब दोनों में शक करा के ये पाक नहीं है तो वो मुनाफिक है, उसको कुरान से ईमान हट गया उसका। जो नबी जिसको पाक करे वो पाक, उसको पाक नहीं समझे तो सहाबा पूरे के पूरे पाक है, उनमें कोई गलती नहीं है। सहाबा हर सहाबी मुकाम ऊपर, सहाबियत के मुकाम पर फायदे, उसमें कोई खामी नहीं, वो पाक है। जिनको नबी पाक करे वो पाक है और जिसको अल्लाह पाक करे वो भी पाक है, इन दोनों में भी कोई शक है। इसलिए अहले सुन्नत जमात अहले बैत से भी मोहब्बत रखते हैं, सहाबा दोनों में कोई फ़र्क नहीं करते, जिसका मुकाम है उनको अपने मुकाम पर बराबर रखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, है न ऐसे। वो फिलहाल में अल्लाह ताला हमको पैदा किया बहुत बड़ा करम है। लिहाजा मैं अपनी बात को ख़त्म करते हैं, क्योंकि मौलाना ने तो बहुत तफसील से क्या, मैं मुख्तसर चंद बातें रख के अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो कुछ भी कहने और सुनने की तौफीक की नियत पर भी अल्लाह इसको कबूल फरमा, कहने वाले को भी अमल की तौफीक दे, शामिल को भी समय कबूल दे, हर दो कमर में इखलास दे, उस इखलास में तेरी रज़ा शामिल हाल फरमा। वास्ता नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सल्लल्लाहु ताला अलैहि खैर खल्क़ी सैयदना मुहम्मद वाले सब, क्योंकि